बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हारिस नवीद AY प्रॉपर्टी एंड प्लेटफॉर्म के तरफ से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, आज जो मैं प्रोजेक्ट आपके लिए लेके आया हूँ, जी हाँ, उसका नाम है पर्ल आइफल। जैसा कि आपको इसके नाम से ही वाज़े हो गया होना है कि आइफल मतलब कि आइफल टावर जो बहरिया टाउन वाला है उसके बिल्कुल पास जी है। इसकी जो लोकेशन है वो तौहीद ब्लॉक में है। लास्ट वीडियोस में आपको अल्हम्दुलिल्लाह इसकी काफ़ी डिटेल्स जो है वो पता लग चुकी हैं। आज जो इसके बारे में मैंने आपको अपडेट करना था कि अल्हम्दुलिल्लाह 3 दिन पहले इसका जो है वो पहला लेंटर डल चुका है। डेवलपर की तरफ से हमें वहाँ पे बुला के उसके बारे में ब्रीफ़ किया गया, ठीक, और बड़ी लिमिटेड इन्वेंट्री रह गई है। जी हाँ, रिसेंटली अभी हमारी जो मीटिंग हुई है उसमें डेवलपर की तरफ से हमें ये बात बताई गई है कि जस्ट 8 to 10 यूनिट्स अवेलेबल हैं। उसमें से भी कुछ होल्डिंग पे हैं और कुछ जो हैं वो अवेलेबल हैं या कुछ जो हैं वो रीसेल में आ गए हैं, ठीक है। और रेट अभी भी बहुत मुनासिब हैं। मैं दावा करता हूँ आपको, आप अपने इर्द गिर्द रेट चेक कर लें। जो बिल्डिंग जिसकी कंस्ट्रक्शन चल रही है उसमें आपको ये रेट्स नहीं मिलेंगे, ठीक है। 23 मरले का ये प्रोजेक्ट है, 23 मरले का प्रोजेक्ट है। 3 साइड ओपन प्रोजेक्ट है, सामने 6 कनाल का पार्क है, बड़ा 60 फुट का मेन ब्लू वार्ड है और उसके अलावा कुछ अच्छी अमेनिटीज़ इसमें दे रही हैं, जैसे कि मस्जिद, प्रेयर एरिया, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपको बेसमेंट में 250 से 300 बंदों की मस्जिद मिल रही है। आधी बेसमेंट में शॉप्स हैं, ग्राउंड फ्लोर पे शॉप्स हैं, ठीक है। और फर्स्ट फ्लोर से लेके टिल 7th फ्लोर तक जो है वो अपार्टमेंट्स हैं। और उसके अलावा ऊपर रूफटॉप के अंदर जिम है, आपको गार्डन, प्ले एरिया किड्स के लिए, ये सारी चीज़ें आपको मिल रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, हम नहीं कहते, आप जाके खुद देखें, डेवलपमेंट अपने फुल स्विंग पे है, ठीक है। और डेली बेसिस पे हमें जो है वो अपडेट्स आती हैं, हम खुद भी उसे विज़िट करते हैं। बिल्डिंग मटेरियल वहाँ पे सारा पड़ा है। स्ट्रक्चर वाइज जो है वो जैसे जैसे अप्रूवल आती है LDA की तरफ से, वैसे वैसे डेवलपर्स ने उनको जो है वो अपना कंस्ट्रक्शन उसकी वो अपने जारी की हुई है। तो रेट्स भी बढ़ने लगे हैं, पेमेंट प्लान भी ज़ाहिर है। अब आपको पता है कि प्रोजेक्ट को लॉन्च हुए कोई 3-4 महीने हो गए हैं, तो रेट तो इंक्रीज़ होने के साथ साथ एक बार रेट इंक्रीज़ हुए हैं अभी ज़ाहिर है, लेकिन अब compete करने के लिए हमें रेट इंक्रीज़ करने पड़ने हैं। और दूसरी बात यह है कि जैसे जैसे आप देखते हैं कि बिल्डिंग अपने फेस को जाती है, बिल्डिंग के तीसरा चौथा फ्लोर डलेगा तो रेट ऑटोमेटिकली ही इंक्रीज़ होंगे। तो हम ये चाहते हैं कि आप इस ऑफ़र से फ़ायदा उठाएँ, ठीक। हर किस्म की अप्रूवल्स के साथ बहरिया की ट्रांसफ़र भी इंशाल्लाह हम इस पे ऑफ़र कर रहे हैं आफ्टर कंप्लीशन। और बेहतरीन प्रोजेक्ट है, हर किस्म की प्रोजेक्ट, हर किस्म की इसमें फैसिलिटीज़ है, अच्छी लोकेशन है और सब काम सामने हो रहा है। ये नहीं कि अभी जी वहाँ पे डिगिंग होगी, ऐसे है वैसे, कुछ नहीं है। आप वहाँ जाके अल्हम्दुलिल्लाह देख सकते हैं। इस ऑफ़र से फ़ायदा उठाएं, अच्छी रेंटल इनकम वहाँ आपको आ सकती है। बहरिया का इन्वायरमेंट है, सामने फेसिंग आइफल है और फेसिंग आइफल का आपको पता है कि क्या एक अलग से ही चार्म है। आइफल टावर एक आइकॉन है बहरिया टाउन का, तो उसको फेसिंग अगर आपका अपार्टमेंट हो तो यू कुड इमेजिन कि आप किस तरह के इन्वायरमेंट में रह रहे हैं और आप किस तरह का लिविंग स्टैंडर्ड जो है वो मीट कर रहे हैं। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो अपना फ़ोन उठाएं, नीचे दिए गए नंबर पर मुझसे रब्ता करें, मैसेज करें। 24/7 मैं अवेलेबल हूँ, आपको हर किस्म की इंफॉर्मेशन मिलेगी। जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।